ये होंडा एक्टिवा 6G हमारे पास आई है। पहले आप इसकी आवाज़ सुनिए। ये देख सकते हैं आप, इसके अंदर टैपेड नॉइज़ आ रही है और वो भी काफ़ी ज़्यादा आ रही है। तो इसका जो रीज़न है वो इसके जो रॉकर है उनकी ये जो दो बेरिंगें आती है वो दोनों ख़राब हो गई है। तो इसके कारण ये गाड़ी कस्टमर बार बार इसके टैपेड सेट करवा रहा है, लेकिन इसकी जो आवाज़ है वो जा नहीं रही। क्यों नहीं जा रही? क्योंकि उसके रॉकर के बेरिंग ख़राब है और यहाँ पे ऑयल भी आप देखिए कितना लीक हो रहा है गाड़ी के अंदर से। तो अभी हम इसको ठीक करने के लिए पूरा इंजन बाहर निकालना पड़ेगा, क्योंकि आप देख सकते हैं 4 स्टड होते हैं इसके, वो खोलने के बाद ही इसका हेड निकलेगा। तो हमने देखो हेड इसका निकाल लिया है। इंजन का हम इसके अंदर काम नहीं करेंगे, इसलिए सिलेंडर को ऐसे ही रखेंगे, पिस्टन को नहीं हिलाएंगे हम। यहाँ पे हेड को एकदम क्लीन कर देंगे अच्छे से। साफ़ सफाई करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रॉकर है इसके। तो ये दोनों पुराने रॉकर है, जो दोनों इसकी दोनों बेरिंगें ख़राब है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ फटाफट से। ये आप देखिए, ये बेरिंग है, इसके अंदर कितनी ऊपर नीचे की प्ले आ गई है, ये आप देखिए। तो ये बेरिंगें जब भी कट जाती है तो आप कितनी भी बार चाहे आप उसके टैपेड सेट करवा लीजिए, लेकिन गाड़ी के अंदर टैपेड सेट नहीं हो पाएंगे। तो अभी इसके लिए हम इसका जो हेड है पूरा खोला है, और हेड खोलने के बाद हमें ये पता चला है कि इसके जो रॉकर है दोनों कट गए हैं, और रॉकर के साथ साथ इसका जो कैमशाफ्ट है, तो उसका जो कैमशाफ्ट का जो डीकम्प्रेसर होता है वो भी इसका ख़राब है, वो ठीक से वर्क नहीं कर रहा, कभी कभी खुल रहा है, कभी कभी नहीं खुल रहा। और ये भी आप देख सकते हैं इसका जो एग्जॉस्ट साइड का जो रॉकर है उसकी बेरिंग पूरी सबसे ज़्यादा यही कट गई है। आप देख सकते हैं इतना हिल रहा है ये। और आप ये बात का ध्यान रखिए, ये 6G गाड़ी है जितनी भी है उसके अंदर डीकम्प्रेसर होता है, इसके जो रॉकर होते हैं वो अलग होते हैं, दोनों इनलेट का एग्जॉस्ट का दोनों अलग होता है। ये ध्यान रखिए। इसके ऊपर यहाँ पे एक उभरा हुआ भाग होता है जो डीकम्प्रेसर का काम करता है। काफ़ी लोग गलती करते हैं 6G के अंदर, रॉकर उल्टे बिठा देते हैं, बाद में गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, फिर वो परेशान रहते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो बेरिंग है वो यहाँ पे मिल नहीं रही। काफ़ी वीडियो मैंने देखे यूट्यूब पे, ये बेरिंग अलग से मिलती है, लेकिन हमारे यहाँ ये अभी अवेलेबल नहीं है। तो ये पूरा रॉकर है, उसका सेट हम पूरा नया डालेंगे, और वो भी ओरिजिनल डालेंगे, होंडा का जेन्युइन। आपके वहाँ पे अगर मिलती हो तो कमेंट करें। इसके बाद मैं आपको इसकी कैमशाफ्ट भी दिखा देता हूँ। ये है इसकी कैमशाफ्ट। इसका जो डीकम्प्रेसर है वो घिस गया है, क्योंकि बार बार इसके टैपेड मिलाने के कारण जो बेरिंग का भाग घिस गया था, उसका जो प्रेशर है वो इसके डीकम्प्रेसर के ऊपर आने के कारण ये आप देख सकते हैं डीकम्प्रेसर इसका खराब हो गया है। ये अटक रहा है, ये अटकना नहीं चाहिए। जैसे ही गाड़ी स्टार्ट हो ये अपने आप अपनी जगह पे आना चाहिए, लेकिन ये आ नहीं रहा, ठीक से काम नहीं कर रहा, जिससे गाड़ी के अंदर स्टार्टिंग की प्रॉब्लम आएगी और गाड़ी दब के चलेगी। तो इसके लिए हम इसका ये कैमशाफ्ट और रॉकर का जो सेट है वो नया डालेंगे, ओरिजिनल डालेंगे। तो वीडियो में बने रहे, वीडियो पूरा देखें। तो हमने इसका कैमशाफ्ट और रॉकर जो ख़राब था चेंज करने का है वो मंगवा दिया है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले ये इसके पुराने रॉकर है जो हमको ओरिजिनल जो थे होंडा कंपनी के, वो दो अलग अलग आते हैं, आप देख सकते हैं। मैं आपको इसको खोल के भी दिखा देता हूँ। ये पूरा आता है ऐसा, ये देखिए एग्जॉस्ट साइड का है ये। यहाँ पे ये डीकम्प्रेसर का भाग बना हुआ होता है। अभी इसकी बेरिंग देखिए, आप चेक करें, ये ऊपर नीचे नहीं हिलेगी, बस ये घूमेगी। अभी मैं दूसरा भी इसको चेक करा देता हूँ फटाफट से आपको। अभी इसे निकाल, ये है होंडा का भी ओरिजिनल, आप देख सकते हैं 1109 रुपये इसका MRP है। और अभी आप देखिए इसका डीकम्प्रेसर कैसा काम करता है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, जैसे ही छोड़ेंगे फट करके ऊपर आ जाना चाहिए पूरा, ऐसा नहीं कि थोड़ा आएगा। ये देखिए, तो इसे भी चेंज करना पड़ेगा, तभी हमें 100% इसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलेगा, नहीं तो फिर गाड़ी स्टार्टिंग प्रॉब्लम करेगी इसके अंदर। सारा सामान अभी मैंने लगा दिया है, अभी आप चेक करें, गाड़ी का आवाज़ एकदम ठीक हो गया 100%। तो इसी तरह के वीडियो देखने के लिए लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।